श्रीमन्नारायण, वेलकम बैक टू द चैनल माधव माइक्रोबायोलॉजी. माई सेल्फ हर्षिता गैरवार. सो वंस अगेन आई एम बैक विथ माई न्यू वीडियो. सो एज माई अर्लियर वीडियो यू हैव सीन ऑलरेडी दैट आई हैड पोस्टेड अ वीडियो विच इज रिगार्डिंग टू द एडेनियम प्लांट एंड इट्स बेनिफिट. सो टुडे आई एम गोइंग टू एड अनदर वीडियो इन माई ब्लॉग. सो टुडे आई एम गोइंग टू ऑप्ट अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक विच इज नॉट रिलेटेड टू द माइक्रोबायोलॉजी बट इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक नाउ अ डेज, स्पेशली फॉर द स्टूडेंट हु आर डीपली इन अ स्ट्रेस एंड हाउ दे कैन मेक देम सेल्फ टू बी वेरी वेरी क्लैरिफाइड, सेटिस्फाइड इन अ वेरी स्ट्रेटिफाइड मैनर. सो एज वी ऑल नो दैट दीज आर द डेज, now are the days we all are suffering from so many kind of a stress, whether it was regarding to the subject choose, regarding to the career opportunity, what subject we should opt, and other many things. Basically, whenever we are in a very depressed moment, a very stressful life, definitely there are a kind of a consultant we need. So obviously we always opt an option to choose a psychiatrist. But whenever we come to know about the psychiatrist's name, we all think that there was a person only goes who are suffering from the mental disabilities. But this all are the foolish thing to think about, because it doesn't matter that what kind of a topic you are related to the problem. The matter is that how you are dealing with that problem. So psychiatrist, it doesn't matter, doesn't mean that you are suffering from any mental disability. Actually, it's a kind of a treatment which make yourself stabilize, which make your thinking stability, make your thinking more strong, and also make your stress in a very normal range. So that is a kind of a study only, or a therapy we should say. So today is the topic which I am going to introducing through my video is that is a psychology. In psychology में हम क्या चीज़ों के साथ deal करते हैं, किस तरीके की psychology होती है, किस किस उसमें क्या क्या part होते हैं, options होते हैं, इन बहुत सारी various चीज़ों में मैं इसमें अपने video को cover करूँगी. So stay tuned with my video and see the vlog without skipping it. So what is psychology? Psychology is a scientific study of behavior and mental process. So scientific study है mental process के and behavior की. Now who are psychologists? Psychologists are actively involved in studying and understanding the human mental process and their brain functions and their behavior. हम क्या सोचते हैं, हमारा क्या ब्रेन फंक्शन क्या कर रहा है, हमारा क्या बिहेवियर है, हमारी क्या मेंटल एबिलिटी, हमारी क्या कैपेबिलिटी है, हमारा क्या स्ट्रेस फैक्टर है, ये सब साइकोलॉजिस्ट को अच्छे से पता लगाना आता है. द वर्ड साइकोलॉजिस्ट स्टैंड और फॉर्म बाय द कंबाइनिंग ग्रीक वर्ड दैट इज ग्रीक फिजिक मीन होता है प्रिंसिपल ऑफ लाइफ, सॉल लॉजी मीन्स विच कम्स फ्रॉम ग्रीक लोगोस दैट इज स्पीच वर्ड एंड अ रीजन. Now, psychology officially started as a discipline in 1879 when first psychology lab was established in the University of Leipzig in Germany. So, psychology की जो word है ये बहुत ही important है. इसमें हमारी mental abilities, हमारा जितना भी mental में जो भी problems होती हैं, stress factor होता है, इन सब चीज़ों से हम deal करते हैं. So, let's go on towards another slide. Types of psychologist specialities. Aviation psychologists are the psychologists who study in the field of aerospace, aircraft. जो भी air pilots होते हैं, जो भी air pilot का staff होता है, उन सबको mentally prepared करते हैं that how to behave with the others, how to make the passengers comfortable, how to make them traveling so easily, how to make them stress free. So this kind of the psychologist therapy will given by them to the staff members of the airspace. Now consumer psychologist. So consumer psychologists are the old psychologists who always be there to make the ब्रांड के बारे में जो अच्छे से उनको समझाएं, उसकी नेगेटिविटी उसकी पॉजिटिविटी के साथ आपको कैसे चलना है, आपको कैसे अपने प्रोडक्ट्स को लेना है, कैसे उसको कस्टमाइज करना है, कैसे उसको आपको अच्छे से सोशलाइज करना है, इन सब चीज़ों को वो बताते हैं. नाउ फोरेंसिक साइकोलॉजिस्ट. सो फोरेंसिक साइकोलॉजिस्ट आर दो साइकोलॉजिस्ट हु ऑलवेज स्टडी इन द फील्ड, मतलब क्रिमिनल ने कैसे क्या किया है, क्रिमिनल की क्या हिस्ट्री रही है, क्या विक्टिम हिस्ट्री रही है, किस तरीके से उन्होंने अपने सराउंडिंग्स में काम किया है, वो किस सराउंडिंग्स में रह रहे हैं, आपको कैसे इन्वेस्टिगेशन के दौरान पे उस क्रिमिनल की पूरी हेल्प चाहिए, उसका बिहेवियर कैसे कंट्रोल करना है, उसके बिहेवियर से कैसे हमें सच्चाई तक पहुँचनी, इस तरीके का जो एक पूरा सेशन होता है वो फॉरेंसिक साइकेट्रिस्ट जो है कंडक्ट करता है, जो कहीं ना कहीं किसी भी क्रिमिनल केस को हेल्प करने में काफ़ी मदद करता है.
करता है, किसी भी किसको क्लियर करने में, उसको शॉर्ट आउट करने में काफ़ी मदद करता है, तो उसमें फॉरेंसिक साइकोलॉजिस्ट काफ़ी हेल्पफुल रहता है. नाउ मिलिट्री साइकोलॉजिस्ट आर द बैकबोन ऑफ द मिलिट्री बिकॉज दे आर ऑलवेज देयर टू मेक देयर आर्मी एयरफोर्स मेंटली प्रिपेयर्ड फॉर द डू और डाई केस. एंड बेसिकली दे गिव देयर वेरी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन अबाउट हाउ टू स्टे स्ट्रॉन्ग, हाउ टू थिंक मेंटली स्टेबल सेल्फ. देयर वॉज नो काइंड ऑफ एनी बाउंड्री टू थिंक अबाउट. दे ऑलवेज डू वट दे वॉन्ट टू बी. सो देर वॉज डेफिनेटली अ वेरी बिग कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ द मिलिट्री साइकोलॉजिस्ट टू मेक देम कंसोल वेन देवर लूज, वेन देवर फील टू बी लॉन्ली, वेन देवर वॉन्ट्स देयर फैमिली टू बी देयर बट देवर नो वन विद दैम. इस तरह की चीज़ों को वो कैसे अपने साथ में रखें, तो इसमें मिलिट्री साइकोलॉजिस्ट उनका काफ़ी मदद करती है, जो उनको मेंटली स्टेबलाइज करती है. तो वो मेंटली स्टेबलाइज करती है, इसलिए हमारे आर्मी के लोग, चाहे वो एसटीएफ के हों, चाहे वो आपके सीआरपीएफ के हों, चाहे वो ब्लैक कमांडो हों, चाहे इंडियन आर्मी हो, चाहे वो नेवी फोर्स हो, कोई भी हो, उन सब में काफ़ी साइकोलॉजिस्ट अच्छा काम करते हैं ताकि वो अपने टारगेट से ना हटे, फॉर मेक देम मेंटली स्ट्रॉन्ग फॉर द पर्पसेस दे वो हायर अप. नाउ स्कूल साइकोलॉजिस्ट आर द वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द स्टूडेंट हु डेफिनेटली आर इन द टीनेजर, लाइक द जो स्टूडेंट 9 to 11 क्लास के बीच में होते हैं या 12 में होते हैं, उनको बेसिकली साइकोलॉजिस्ट की बहुत ज़रूरत होती है टू मेक देम सो स्ट्रॉन्ग रिगार्डिंग टू द देयर टारगेट. एक्चुअली दैट अ टाइम व्हेन द पर्सन गेट डिस्टर्ब, दे डिस्ट्रैक्टेड, तो उस चीज़ को कैसे कंसोल करें, कैसे उसको करें, तो उनको मेंटली हेल्दी रखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. उनको पॉजिटिविटी के साथ रखना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए साइकोलॉजिस्ट को हमेशा कंडक्ट किया जाता है ताकि वो हमेशा उनको अच्छे से मेंटली प्रिपेयर कर सके अपने गोल की तरफ रखने के लिए, कभी भी गलत एक को नेगेटिव इम्पैक्ट में ना करें जाएं, नेगेटिव इन्फ्लुएंस में ना जाएं. इसीलिए ज़्यादातर स्कूल एक अच्छे साइकोलॉजिस्ट को कंडक्ट ज़रूर करते हैं ड्यूरिंग द सेशन ऑफ द 11 to 12 क्लास और 9 to 12 क्लास, तो उस टाइम पे उनकी बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि उनके समझाने से वो बहुत अच्छे से सेटल डाउन होते हैं एंड दे हैव अ गुड काइंड ऑफ एक्सपीरियंस विच मेक देयर लाइफ अहेड अ वेरी ब्यूटीफुल थिंग. सो फर्स्ट ऑफ ऑल साइकोथेरेपी इट्स अ काइंड ऑफ अ थेरेपी विच देर वॉज नो नीड ऑफ अ मेडिसिन. इसमें मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है किसी की भी इलनेस को दूर करने के लिए. इसमें सिर्फ और सिर्फ अच्छे तरीके से किसी को समझाना, किसी को हर एक चीज़ पॉजिटिवली समझाना, हर एक चीज़ को स्ट्रेटिफाइड फॉर्म में समझाना, उसको हर एक चीज़ को रिलेट करके समझाना, जो सबसे अच्छी चीज़ होती है कि आपने किसी को समझाया, वोकली समझाया, उसको समझाने को ही हम कहते हैं कि इसको थेरेपी चाहिए, इसको एक साइकोथेरेपी चाहिए, जिसमें आपकी सिर्फ समझाने मात्र से ही सामने वाले को चीज़ समझ में आ जाए. मेंटली जो इंसान परेशान है, स्ट्रेस्ड है, उसकी जो परेशानी है वो दूर हो जाए, तो उसी को हम साइकोथेरेपी कहते हैं इन अ वेरी सिंपल वे. नाउ लॉ पब्लिक एंड पॉलिसी, इसमें साइकोलॉजिस्ट का क्या काम है? इसमें काम बहुत है. क्या होता है, कभी कभी जब किसी भी गवर्नमेंट पॉलिसीज़ का इंटरेक्शन या कोई भी रिलेशन निकल आता है किसी भी पब्लिक प्रॉपर्टी के साथ में, तो उस टाइम पे जिस तरीके की प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, इश्यूज़ क्रिएट होते हैं, उसमें कौन कौन से लॉज लगते हैं, एज़ पर दी एडवोकेसी एक्सपर्टीज पर काम किया जाता है, एज़ पर लॉ काम किया जाता है, तो वहाँ पर साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत होती है. एंड नाउ द चांस ऑफ डाटा साइंस. डाटा साइंस एक्चुअली इट्स अ काइंड ऑफ एनालिसिस इन विच वी एनालाइज अबाउट द रेट ऑफ द बिहेवियर चेंज. कितना परसेंट ऑफ रेट चेंज हुआ है बिहेवियर इस साइकोथेरेपी के बाद में, कितना उनका बिहेवियर में चेंज आया, कितना डाउन हुआ, कितना अप हुआ, कितना इलनेस कम हुई, कितना इंसान अपने आप में सही हुआ, इस तरीके के हम डाटा को एनालाइज करते हैं. Now of the education, education is very important about each and every field. So obviously, इस तरीके से अगर हम सोचें तो साइकोलॉजी के बारे में पता होना चाहिए, दैट इज़ अ मनोविज्ञान, क्योंकि उसमें हम हर एक चीज़ जानते हैं, तो वो हमारे लिए एक बहुत ही नॉलेजेबल चीज़ है. इसलिए हमें हर एक क्राइटेरिया के बारे में एजुकेशन होनी चाहिए, हर एक अच्छी चीज़ के बारे में पता होना चाहिए, हर एक न्यू लॉज के बारे में पता होना चाहिए, हर एक एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के बारे में पता होना चाहिए. तो इस तरीके के कुछ एजुकेशनल वर्क होते हैं जिससे ये एसोसिएट होता है. नाउ देयर इज द ऑप्शन विच आई ऑप्ट टू चूज, दैट इज नाउ नज साइंस. नज साइंस में क्या होता है कि हम किसी भी पर्सन के बिहेवियर को बहुत ही प्रिडिक्टिव वे में चेंज कर सकते हैं विदाउट
forbidding things without any disturbing the criteria of anything, without disturbing the information. सब चीज़ों को बहुत ही रिलायबल तरीके से हम उसको चेंज कर सकते हैं, बिहेवियर को अच्छा कर सकते हैं, डिसिप्लिन कर सकते हैं, उसकी मेंटल एबिलिटी जो वीक हुई थी उसको इम्प्रूव कर सकते हैं, उसको मेंटली काफ़ी बूस्ट कर सकते हैं. तो उसी को हम कहते हैं नट साइंस. सो दीज आर द करियर एस्पेक्ट विच आई हैव शोन यू थ्रू दिस स्लाइड. सो आई होप यू मे अंडरस्टैंड दैट वाई आई फील टू बी वेरी इंपॉर्टेंट टू शेयर दिस वीडियो विद यू. सो आई होप यू मे अंडरस्टैंड थ्रू दिस स्लाइड. सो आई होप यू लाइक दिस वीडियो. सो स्टे ट्यून मोर टू द चैनल सो a very different and important session with you. Hope from the video you may understand what type of information I want to share with you all. So I hope you like my video, you understand each and every point, each and every aspect behind the topic to introduce to the video. So I hope you like my video. So please like my video if you like, and please subscribe my channel if you not subscribe it, and meet you in the next video. So stay tuned. Thank you so much.